के लिए पूछा था ना, खुशबू की खांसी आती है, हाँ, तो आपने स्प्लीन। राइट फेफड़े और लेफ्ट फेफड़े पर काम करने के लिए बोला था। जरा सॉरी, श्री साईनाथ और श्री जनक का नाम लेने को बोला था, तो उससे हाँ, काफी आराम आ गया उसको। मेरी माँ को भी ऐसी प्रॉब्लम हो रही थी, उनको भी बोला तो उनको भी आराम आ गया। अब इसमें एक काम और कर दो, लाउड से को और जोड़ दो स्प्लीन के ऊपर हाथ रख के। ये यहाँ पर स्प्लीन आएगी लेफ्ट साइड में, स्प्लीन को भी और जोड़ दो। वो दोनों बोल के ये जी, आकाश तत्व में बोलो। वही अगर बहनजी से कह रहे थे, ओम तुम्हें साक्षात ब्रह्मांड स्वामिनी साक्षात श्री सहस्त्रार स्वामिनी साक्षात लघु ब्रह्मांड स्वामिनी साक्षात श्री आवाज नहीं आ रही। उसके बाद आवाज बहन जी आ रही कोई है। बीच में आ गया। हाँ, हाँ, तो उस तरह करके आप आकाश तत्व में दोनों राजा जनक और साईनाथ आ जाएंगे। फिर पृथ्वी तत्व में हमारा यू स्टोमक और स्प्लीन आएगा, तो स्प्लीन को ही ले लीजिए आप, उसका बीज अक्षर रहेगा अणम। तो ये करके देख ये लीजिए। आपने ये जो अणम बोला है, एक्चुअली उसका प्रोनाउंस ही समझ में नहीं आया था। अणम। टैट है, अरे हाँ, दीदी बात सुनो, हाँ, टैट है, डैड है, अणय होता है ना। हाँ, अणय। क्या हाँ, बोलिए, टैट है बोलिए। आपने अभी तक इसका मतलब बीजाक्षर याद नहीं किए। कॉन्सोनेंट्स जो बोलते हैं ना, हाँ, कॉन्सोनेंट यानी व्यंजन, स्वर और व्यंजन जब तक हम याद नहीं करेंगे, मैंने कई बार बोला है और कई बार इसका फोटो भी भेजा है लिखा हुआ, तो जब तक वो आपको याद नहीं होंगे ना, तब तक आपको ये समस्या मेरे को भी आई थी शुरू में कि ये अणम अच्छा, टणम क्या, मैंने उठा के रख दिया था। बाद में समझ में आया। मैं एक बार रिपीट करता था आपके लिए। जी, विशुद्धि में 16 अक्षर हैं। ए, आ, ई, उ, री, री, लरी, लरी, ए, आई, ओ, औ, हा। 16 हो गए। अच्छा, फिर हमारा अनाहत पे 12 होने चाहिए। जी, का, खा, गा, घा, अंगा, चा, छा, जा, झा, या, टा और ठा। ठा जी, तक, कै से लेकर ठा तक ये हमारा अनाहत का आ गया। ठा के बाद में ना भी आएगा। डा, ढा, अणा, ता, था, दा, धा, ना, पा, फा। 10 हो गए। और उसके बाद 6 हमारे बीज अक्षर आते हैं स्वादिष्ठान के। फम, फै के बाद में बम, भम, मम, यम, रम, लम। 6 हो गए ये। फिर 4 आएंगे, श, जी, ना, वा, वम, शम, शम और सम। यानी वह मूलाधार चक्र की पहली पंखड़ी, शरीफे वाला दूसरी पंखड़ी, और षटकोण वाला तीसरी पंखड़ी, सब्जी वाला या चौथी पंखड़ी। और क्या चाहिए आपको? जी, जी, आप अगर वो बीजाक्षर अपने स्वर व्यंजन याद नहीं किए, तो फिर ये तो आपको लगेगा ही है सब ये क्या बोल रहे हैं, अणम ठणम ठणम, कुछ भी नहीं। जय श्री माता जी। जय श्री उम्मीद माता है जी, धन्यवाद। मैं, हाँ, मैंने कई कई बार बोला है, आप इस समस्या से निजात पाने के लिए आपको ये चीजें याद करनी ही पड़ेंगी। भले ही आपको 5वीं वाले या दूसरी तीसरी वाले बच्चे की किताब लेके याद करना पड़ेंगे। आप पढ़ लेंगे जरूर, पर आपको जुबानी याद नहीं। चलो आप मेरे को टै के बाद सुना दीजिए। टैट है, नहीं, है बोलो। नहीं भैया, याद नहीं। तो है फिर आप है ऐसे काम नहीं चलेगा दीदी। टा ठा डा ढा ण ता था द ध न पा फा बा बा म या रा ला व शा शा ह। जब तक आपको ऐसे नहीं आगे बीज अक्षर आपको समझ में नहीं आएंगे, पूरा नहीं मानना। हमें अपनी बेसिक ही चीज भूल गए हम तो। जी भैया, जी जय, भैया। जय श्री माता जी। जय श्री दीदी, माता जी। हाँ, और कोई? दीदी 5:15 समापन करा दीजिएगा। लास्ट कोई और बोलना चाह रहा है तो? नेहा दीदी, नेहा दीदी, नेहा दीदी।
कल्याण जी माइक ऑफ की। हाँ हाँ बोलिए। कल्याण सिंह जी आइए। जय श्री माता जय जी। श्री माता जी बड़े भैया। अरे उल्टी गंगा पहाड़ को, उल्टे बांस बरेली को। मैं ये कह रहा था भैया। बोलिए हेलो। बोलिए सर। हाँ मैं सुन रहा हूँ भाई, इतना बड़े बड़े कान लगा रखे मैंने। जब भी मैं घर में रहता हूँ, बच्चे लोग रहते हैं, तो कभी कभार गुस्सा बहुत आता है अपने आप पे। देखिए, जो आदमी स्वयं रियलाइज कर ले कि मेरे को गुस्सा आ रहा है, इज वेरी परफेक्ट टू कंट्रोल इट। वो अपने हम्म, आप को कंट्रोल कर सकता है। उसको हम्म, क्षमा कर दो यार, क्या करोगे? गुस्सा करके क्या कर लोगे आप? कुछ उनको भी चेंज नहीं। नहीं कर कुछ चेंज नहीं कर सकते। अब बच्चे मोबाइल लेके बैठे हैं। अभी मैं आपको कल मैं के अपने एक दोस्त के घर गया था। जी। मेरे ख्याल के 3 साल का भी बच्चा नहीं है, और वो मोबाइल ले रहा है, उसे ले तो लड़ने को लिए तैयार हो जाता है। तो वो एडिक्ट हो चुके हैं उसके लिए। आप क्या करोगे? उसको सरेंडर ही ठीक है भाई, इनको मिला है ये साधन तो मिला। जी। हम और कबड्डी खेलने जाते थे छोटी उम्र में, अब ये बच्चे इसी में कार चला रहे हैं, क्या करोगे? हम्म, तो देखो भैया, ये इसके लिए क्षमा करना पड़ेगा आपको। और नहीं, माँ का बच्चे ये के बहुत। ऊपर आता है, बच्चों के ऊपर वो मोबाइल कभी ये मतलब अरे कुछ भी। मैंने आप 4 साल के बच्चे के बारे में बताया। जी जी जी। आपको एक एक छोटी सी बात और बता दूं मैं। जी मैं पूना गया हुआ था एक सहयोगी के घर। जी उसका 4 या 5 साल का बच्चा मेरे पास आया, दादू मेरे को मोबाइल दे दो। दे दिया, जी। चल भाई खेल ले। बाद में हाँ। थोड़ी देर के बाद, 1 घंटे के बाद, मुंह लटका के आया, दादू मैं पासवर्ड भूल गया। जबकि मैंने पासवर्ड नहीं डाला था, उसने अपना पासवर्ड डाल दिया। जी अब मैं बोला अब क्या करेंगे? वो कोई नहीं, आप वो दुकान पे चले जाना, वो खोल देंगे। जी आपको पता ही पासवर्ड की क्या कहानी है। फिर जी उसका दादू बोलता है, उसका बेटा है, खोल देंगे। बेटे ने भी ट्राई कर रहे, कहाँ खोलना है भाई? जी चलो, अच्छा मैं अच्छा मीडियम क्लास का मोबाइल था, छोड़ो, जो हो गया देखा जाएगा। जी रात के 11 के आसपास वो बच्चा उठ के आया, जी। दादू दादू मेरे को पासवर्ड याद आ गया। और उसने आगे लगाया और खोल दिया। देखिए, वो बच्चा सोया नहीं, उसके खोपड़ी में वो ही घूम रहा था कि भाई पासवर्ड क्या डाला था। इसका जी मतलब ये हुआ, हम इन बच्चों को अंडर एस्टिमेट ना करें। जी वो अपने फील्ड में मास्टर हैं, हो जी। जाएंगे। मेरी